हेलो दोस्तों, दिस इज बरकतुल। वेलकम टू हैक फॉर कोड। सो यार, आज हमारे साथ है हैक फॉर बंगाल के ऑर्गेनाइजर मिस्टर मनीष कुमार बनवर। हेलो मनीष भाई, कैसे हैं आप? एंड वुड यू लाइक टू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ? या श्योर श्योर। सो बेसिकली हेलो एवरीवन, माय सेल्फ मनीष कुमार बनवर एंड आई एम द ऑर्गेनाइजर ऑफ हैक फॉर बंगाल अलोंग विद माय two fellow seniors, I can say, who are also helping me with this particular Hack for Bengal. So yeah, and also I'm a GitHub campus expert and Microsoft Gold student ambassador. And this is pretty much about me. And yeah, thanks Bratul for having me. And thanks Hack for Code. Thank you Manish bhai for being with us. So first of all Manish bhai, क्या आप हमारे ऑडियंस को बताना चाहेंगे कि ये हैक फॉर बंगाल 2.0 क्या है और व्हेन इज इट गोइंग टू हैपन? या श्योर। सो बेसिकली हैक फॉर बंगाल 2.0 इज समथिंग लाइक सेकंड सीजन। बेसिकली हमने फर्स्ट सीजन इसका लास्ट ईयर किया था इन 2022 अप्रैल 2022 एंड इसका सेकंड सीजन जो है वो आ रहा है इन अप्रैल 2023। बेसिकली डेट्स आर स्टिल येट टू डिस्क्लोज, बट या इट विल बी इन आवर सिटी कोलकाता ओनली एंड दिस विल बी अ 36 आवर हैकाथॉन दिस टाइम एंड इन पर्सन मोड। बेसिकली द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, बिकॉज लास्ट टाइम जो हमने करा था तो वो ऑनलाइन था, 100% वर्चुअल मोड पे। जस्ट क्लोजिंग सेरेमनी हमने उसका ऑफलाइन में करा था, बाकी पूरी हैकाथॉन हमने ऑनलाइन होस्ट करी थी। बट दिस टाइम वी आर प्लानिंग इन पर्सन मोड एंड 100% ऑफलाइन होगा ये हैकाथॉन। कोई भी हाइब्रिड मोड या फिर कोई भी पोर्शन इसका ऑनलाइन नहीं होगा। And apart from this, we are planning to host around 500 plus students or 500 plus hackers in the house, or 125 to 150 teams we are expecting this time. And yeah, and also like there are some rules and terms and conditions which you will going to know while you are participating in that. Jaise ki we are expecting to be in 2 to 4 members of a team. Basically, ek team mein 2 se 4 log hone chahiye. Ye individual ka hackathon nahi hai. Ye basically ek hum mere hisab se hackathon individually participate nahi kiya jata. Then it's a personal project, not an hackathon. So yeah. That's pretty cool. So what inspired you to start the Hack for Bengal hackathon and what goals do you have for the event? Yeah, thanks for asking this. So basically Hack for Bengal is really close to me. Basically how we started, I used to participate many hackathons. Like even before joining the college, I used to participate in hackathons, because once I joined with one of my senior, like he's in college and I was in school, so I have just asked him to, can I join you in this hackathon, and he asked me, haan, okay, aajao. So just I gone there and I have seen the experience and the adventure which I come across, and then which led me to participate in as many hackathon I can. So I have participated in multiple hackathon. I won some and I lost some, but yeah, there was a multiple experience, like bad or good. There was a adventurous experience like which I wanted to bring for our participant, or I can say our local communities, because the thing which is missing in our city is the hackathon, because the hackathon culture is lacking here. So basically a core motivation ye tha ki few days back I was in Bangalore and I asked few companies ki aap log hamare yahan pe kyun nahi karate hackathon, हमारे यहाँ पे क्यों नहीं कराते कोई इवेंट, लाइक देयर सम रेपुटेड कंपनी, आई वोंट टेक द नेम्स, बट या तो उन्होंने बोला कि व्हाट इज द डेवलपर डेटा यू हैव, लाइक कितने डेवलपर्स होंगे वहां पे। एंड आई वाज सेटल्ड, लाइक we used to see like there are lots of participants who are participating in multiple conferences or meetups, but again that's not an actual developer database or actual developers you can say, because the developer developer are the person who basically built something, right? So yahan pe wo cheez missing tha. So that's where we started Hack for Bengal hackathon. We wanted to bring the same experience jo dusre cities mein log experience kar rahe hain. So basically humne last season start kiya tha isko, though wo online mode pe tha, but we did it as much as best we can. So basically iska goal yahi tha ki to encourage innovation. Like I have seen people have skill sets, but they don't know how to utilize it, like where to implement those things. So basically wahi tha, for you can like encourage innovation or foster collaborations and problem solving skills jo bhi hai logo ke paas wo usko dikhna chahiye. Skill showcasing ke liye ek platform banaya humne jo ki Hack for Bengal tha, and yahan pe all obviously people get to know each other, meet like-minded peoples and engage with events and also engage with sponsor. They will get to know companies, how brands are like bringing opportunities to them. So yeah,
that's what we decided and that's what inspired me to build Hack for Bengal. काफी इंस्पायरिंग स्टोरी है हैक फॉर बंगाल का, और वाकई आज मनीष भाई को वेस्ट बंगाल में कौन नहीं जानता। अगर आप डेवलपर है और मनीष भाई को नहीं जानते, वेस्ट बंगाल में रहते हैं, तो कुछ तो मिस कर रहे हैं आप। सो ऐसा कुछ नहीं है, इट्स फाइन। या सो मनीष भाई, व्हाट काइंड्स ऑफ चैलेंजेस और प्रोजेक्ट्स हैव बीन टैकल्ड एट पास्ट हैक फॉर बंगाल हैकाथॉन इन 1.0 हैक फॉर बंगाल, एंड व्हाट टाइप्स ऑफ प्रोजेक्ट्स आर यू होपिंग टू सी एट दिस इवेंट? या सो बेसिकली लास्ट सीजन में हमने देखा था कि लाइक कुछ प्रोजेक्ट्स थे जो कि काफी नोविस काइंड ऑफ थे, लाइक वी हैव गिवन प्रॉपर इंस्ट्रक्शन कि ऐसे प्रोजेक्ट्स ना बनाए जाए, लाइक दोज आर सम कॉपी पेस्ट एंड प्रोजेक्ट्स दैट मेक्स अस फील बैड कि ऐसे नहीं करना चाहिए लोगों को, लाइक जस्ट फॉर पार्टिसिपेशन दे आर पुटिंग एनी प्रोजेक्ट और एनी शिट प्रोजेक्ट आई कैन से लाइक इन द हैकाथॉन, सो दैट शुड नॉट बी डन। सो दोज आर द चैलेंजेस वी विच लाइक सपोज इफ वी हैव 200 प्रोजेक्ट सबमिशन we need to set, because you know hamesha hum directly judges ko nahi dete hain database, kyunki we know ki people there are some people who are going to waste time of judges, to hum log pehle plagiarism project ya fir koi bhi set project agar hai to usko hum log side kar dete hain, theek hai। to wo cheez humne wo challenge tha thoda sa project shortlisting ke liye, but okay that's fine, that's also a part of our experience as an organizer, so yeah that's fine। and also like what type of project we are expecting this time or last time we have, so we have multiple projects, we have some good projects, some medium or some average projects by beginners, but that's totally fine। we received 150 plus valid projects actually, and that was really awesome because we are the first time we hosted this hackathon for the first time, and we have the great response from the audience basically, and but this time we are planning to have more projects and more good projects basically, and also I am this time I am inclined towards Web3 as well, and we wanted ki jyada Web3 projects ke submissions aaye kyunki we have good sponsors as well and good tracks jisme acche prize aur acche like grants honge audience ke liye। so, yeah बहुत सही, बहुत सही। तो जैसे कि मनीष भाई आपने कहा कि हमारे वेस्ट बंगाल में ज़्यादातर ये मीटअप्स एंड हैकाथॉन्स का कल्चर था नहीं, बट कुछ भी थोड़ा बहुत जो भी पास्ट में या प्रेजेंट में हैकाथॉन्स हो रहे हैं वेस्ट बंगाल में या होने वाले हैं या हो चुके हैं, तो उन सब से हैक फॉर बंगाल कैसे अलग है, और अगर अलग है तो क्या उसको आप डिटेल्स में बताना चाहेंगे कि कैसे आप लोग अलग हैं बाकी सब हैकाथॉन्स या इवेंट्स? तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट कि ये कम्युनिटी इनिशिएटिव है ये हैक फॉर बंगाल, तो यहाँ पे कोई कंपैरिजन का मुद्दा नहीं है, ठीक है, फर्स्ट थिंग। एंड दूसरी बात ये कि हाउ वी आर डिफरेंट। सो बेसिकली हमने क्या किया था, हमने जो सोचा कि लाइक हम हैकाथॉन तो करा देंगे, हैकाथॉन कराना कोई बड़ी बात नहीं, लाइक वी सिंपली नीड टू फाइंड स्पॉन्सर, फाइंड टीम एंड होस्ट हैकाथॉन, राइट। बट अगेन जो हमारा मोटिव था कि ऑडियंस को लेके आना, एंड ऑब्वियसली यहाँ पे ऑडियंस नॉर्मल ऑडियंस से काम नहीं चलेगा, वी नीड अ स्किल्ड ऑडियंस बिकॉज इट्स नॉट अ नॉर्मल कॉन्फ्रेंस और नॉर्मल मीटअप जहाँ पे वो आएंगे सीखेंगे और फिर घर जाके अपने हिसाब से जब करने का मन किया, बट दैट्स नॉट अ थिंग हियर इन द हैकाथॉन। हैकाथॉन में उनके पास प्रॉपर स्किल होना चाहिए तभी वो आके पार्टिसिपेट कर पाएंगे एंड दे कैन बिल्ड समथिंग, राइट। सो फॉर दैट रीजन व्हाट वी डिड इन लास्ट सीजन एज वेल एंड दिस सीजन आल्सो वी आर गोइंग टू इंप्लीमेंट द सेम। सो बेसिकली इन लास्ट सीजन व्हाट वी डिड कि बिफोर हैकाथॉन, लाइक हैकाथॉन में 3-4 महीने थे पहले, उस समय से हमने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी कि उनको हमने एक चीज बोली बस कि सर आप पूरा सेशन अपने हिसाब से लीजिए, बस लास्ट में एक रोड मैप दीजिएगा हमारे ऑडियंस को ताकि वो लोग को पता रहे कि कहां से क्या पढ़ना है, क्योंकि इंटरनेट में सब कुछ अवेलेबल है, वी नो दैट, बट अगेन इतना ज्यादा अवेलेबल है कि लोग कंफ्यूज हो जा रहे हैं। वी वांटेड कि आप हर चीज, सपोज इफ यू आर टेकिंग अ सेशन ऑफ रोड मैप वेब डेवलपमेंट, जस्ट गिव देम अ रोड मैप एज वेल आफ्टर योर सेशन। सो सेम फॉर मशीन लर्निंग, सेम फॉर डेटा साइंस, सेम फॉर ऐप डेवलपमेंट, हमने काफी सारे सेशंस लिए थे, यू कैन गो टू आवर यूट्यूब चैनल एंड चेक आउट द वीडियोस। Or also this time also we are planning some offline events, we are collaborating with other communities as well ki hum log offline event kara sake, but also we are hosting online events kyunki offline events ke liye hamesha bandwidth hamare paas possible nahi hoga, maybe resources na ho, to isliye online events bhi honge just for pre hackathon events you can say, jisse aap log train ho sake, prepare kar sako khud ko and get ready for hack for bengal basically, yeah। So this is what we can say makes us different from other hackathon happening in around us basically।
ये बहुत सही गैप आपने चूज किया, वो क्योंकि होता क्या है कि बेसिकली मीटअप्स में, इवेंट्स में 1 घंटे 40 मिनट में स्पीकर्स अपना पूरा नॉलेज शेयर नहीं कर पाते, जनरल जनरल बात बोल देते हैं ऊपर ऊपर से, लेकिन उसके बाद बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि अब क्या करे इसके बाद क्या। तो रोड मैप इस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, काफी सही है। तो मनीष भाई, हमारा पॉडकास्ट जो लोग देख रहे हैं अभी और जो लोग बाद में देखेंगे, होप करते हैं कि हैक फॉर बंगाल इवेंट अब तक हुआ नहीं होगा, तो उन्हें अगर इन्वॉल्व होना है हैक फॉर बंगाल में 2.0 में एज अ पार्टिसिपेंट कहिए, या एज अ ऑर्गेनाइजर, या एज अ स्पॉन्सर, तो वो किस तरह से इन्वॉल्व हो सकते? हाँ, सो बेसिकली फॉर पार्टिसिपेंट्स, हमने अब तक फॉर्म रिलीज नहीं किया है, ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू डू, बट उससे पहले हमारे कुछ प्लान्स हैं जो आप लोग को जल्दी मिलेंगे हमारे सोशल मीडियाज पे, क्योंकि वी आर प्लानिंग लॉट्स ऑफ थिंग्स कि ताकि सब लोग को कुछ ना कुछ मिले, बिकॉज यू नो हमारे पास 500 का इस बार बैरियर है, लास्ट टाइम कोई बैरियर नहीं था, तो वी हैड ऑलमोस्ट 1550 पार्टिसिपेंट्स, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स बेसिकली, ठीक है, बट दिस टाइम वी हैव अ बैरियर ऑफ 500 पीपल ओनली, कि हम लोग 500 लोग को ही चूज कर पाएंगे, तो उससे पहले हम चाहते हैं कि बाकी लोग को भी एक्सपीरियंस दे पाए हम लोग हैकाथॉन के, तो वी आर कोलैबोरेटिंग विद मल्टीपल इवेंट्स एंड स्टफ, सो एज ए पार्टिसिपेंट अभी तक रजिस्ट्रेशन फॉर्म हैक फॉर बंगाल 2.0 के लिए स्पेसिफिकली स्टार्ट नहीं हुआ है, व्हेनेवर इट विल स्टार्ट स्टे ट्यून्ड फॉर इन आवर वेबसाइट और इन आवर सोशल मीडिया, एंड बेसिकली इफ यू गो टू आवर वेबसाइट एज ए पार्टिसिपेंट यू विल स्टिल फाइंड अ फॉर्म दैट इज प्री हैकाथॉन फॉर्म, बेसिकली आप अभी भी रजिस्टर करके रख सकते हैं, जैसे ही फॉर्म खुलेगा वी विल इन्फॉर्म यू। अगर as a organizer means as a volunteer if you want to get be part of our Hack for Bengal team is already ready, humne recruit kar liya team, humne select kar liya team members volunteers, but again if you are really enthusiastic and you are following Hack for Bengal so aur aap part hona chahte ho to you aapko thoda sa track dekh ke aana padega ki humne ab tak kya kya kar liya hai and how do you think how you will add value in our basically hackathon in our event और इन आवर इनिशिएटिव। अगर आप वैल्यू ऐड कर सकते हैं किसी तरह से और आपको लगता है कि अभी तक हमने नहीं किया है वो, या फिर हम नहीं कर पा रहे हैं, हमारे पास कोई बैरियर या फिर हमारे पास लोग नहीं है, यू जस्ट रीच आउट टू मी, मैं अवेलेबल हूँ हर एक सोशल मीडिया हैंडल पे, और इवन यू कैन मेल मी एट manish@hackforbengal.tech पे, तो वी आर गुड टू गो, लाइक इफ यू इफ आई फाइंड कि हाँ यू यू कैन ऐड वैल्यू we will definitely good to go, and about sponsors unke liye bhi same hai, if you want to sponsor us you can directly reach out to me over mail or in any of my social media handles, and my mail is manish@hackforbengal.tech, that's pretty cool, that's awesome। वैसे Hack for Bengal का वेबसाइट का लिंक और सारा सोशल मीडिया का लिंक और मनीष भाई का सोशल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और कुछ भी प्रॉब्लम है मनीष भाई को तक कॉन्टैक्ट करें, काफी कोऑपरेटिव है मनीष भाई, आपको हेल्प करेंगे श्योर। तो जैसे कि मनीष भाई, जो लोग फर्स्ट टाइम हैक फॉर बंगाल में या बेसिकली किसी भी हैकाथॉन में फर्स्ट टाइम इन्वॉल्व हो रहे हैं, या एक्सपीरियंस भी अगर कोई इन्वॉल्व हो रहा है, तो उन लोग के लिए आपका क्या एडवाइस रहेगा? सो बेसिकली इफ आई टॉक अबाउट द एडवाइसेस और सम सजेशन सो रिक्वायर्ड स्किल्स बिफोर हैंड, ठीक है, जो स्किल्स होंगे वो आपके पास पहले से होने चाहिए, कुछ स्किल्स एटलीस्ट बेसिक स्किल आई शुड अंडरस्टैंड कि आपके पास एटलीस्ट वो नॉलेज होना चाहिए, सपोज वेब का, एंड्रॉयड का और समथिंग लाइक दैट, ठीक है। और दूसरी बात ये कि यू शुड मेक अ लाइक डाइवर्सिटी, एंड और एक चीज जो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन होता है मेरे पास कि शुड डू आई नो कोडिंग और आई शुड बी अ प्रो इन कोडिंग टू पार्टिसिपेट इन हैकाथॉन, सो दैट्स अ बिग नो, okay, it's a big no. So maybe to win a hackathon you need to be a pro, or you need to be someone who can build anything or everything kind of thing, but again you don't need to be a pro to participate in any of the hackathon, okay, but also you need to build a team which is a diverse team, जहाँ पे सारे कोडर्स ना हो, ये मैं हर एक सेशन में बोलता हूँ, अगर वो मेरे से ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है कि हाउ टू क्रिएट अ टीम और हाउ टू बिल्ड अ टीम और मे बी कोडिंग इंपॉर्टेंट है या नहीं, तो कोडिंग इंपॉर्टेंट है, ऑब्वियसली यू नीड टू बिल्ड समथिंग, बट अगेन हम एक हैकाथॉन में 80% टाइम हम लोग आइडिया या ब्रेनस्टॉर्म कर रहे होते हैं आइडिया को, एंड जस्ट 20% टाइम जो होता है हमारा उसमें हम कोड को लिखते हैं, ठीक है, उसमें भी अगर हमारी 4 लोगों की टीम है तो उसमें से हम हमेशा देखेंगे बींग ए टीम लीडर और समथिंग लाइक दैट, सिर्फ 2 ही कोडर हो, लाइक मैं और एक बंदा कोडर हो गया, बट उसके अलावा जो 2 होगा वो एक डिजाइनर हो सकता है हमारे पास, और एक बंदा अच्छा हो सकता है जो कि पिच अच्छा दे सके,
ठीक है, वी नीड समवन, क्योंकि देखो बेसिकली मैं बताता हूँ, एक एज ए जज साइकोलॉजी और एज ए मेंटर साइकोलॉजी क्या होता है कि कंपनीज कोई भी बंदा किसी भी पूरे कोड बेस को नहीं पढ़ता, ऑब्वियसली नहीं पढ़ेगा इतने बड़े कोड बेस को, दे फर्स्ट इंटरेक्ट विथ योर यूआई यूएक्स एंड देन योर पिच, जो कि आप 2-3 मिनट का वीडियो बनाते हैं और या फिर लाइव पिच कर रहे होते हैं, तो उससे इंटरेक्ट होता है, तो आपका पिच हमेशा टॉप नॉच होना चाहिए और यूआई ट्राई टू मेक यूआई की अगर पॉसिबल हो, हर प्रोजेक्ट का नहीं होता है नो, बट अगेन अगर आपके पास पॉसिबिलिटी है यूआई बनाने का तो यूआई अच्छा बनाइए, जितना अच्छा हो सके बनाइए, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे हैकाथन के जजिंग राउंड में, लाइक हर एक हैकाथन में ऐसा ऊपर नीचे जजिंग में होता है, क्योंकि दे क्योंकि और बाद में टीम्स बोलती है कि वी हैड ए ग्रेट फीचर, वी हैड दिस, वी हैड दैट, वी हैड इंप्लीमेंटेड दिस एंड दैट, बट अगेन इसका सिलेक्शन हो गया, इसने सिर्फ अच्छा यूआई बनाया था, तो या यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जितना अच्छा जज या फिर जो भी आपके प्रोजेक्ट को चेक कर रहा है वो इंटरेक्ट कर पाएगा, वो उतना अच्छा पॉइंट देगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे एक बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू भी होता है आपके प्रोजेक्ट के पीछे, क्योंकि आप एक एमवीपी बनाने जा रहे हैं, तो यू शुड नो कि आपका यूआई अच्छा हो, पर्सन कैन इंटरेक्ट, पीपल कैन इंटरेक्ट विथ योर प्रोजेक्ट, ठीक है, तभी बात बनेगी, वरना फिर वो एक कोड तो नहीं पढ़ेंगे ना कोई भी, एक अगर कोई भी नोविस, क्योंकि देखो हमारे जज के जो पैनल होते हैं उसमें भी सारे कोडर्स या सारे इंजीनियर्स नहीं होते हैं, वहाँ पे कुछ बंदे होते हैं जो कि दे आर गुड इन बिजनेस स्किल्स, लाइक उसको देखते हैं वो कितना फिजिबल है बात के लिए, या फिर उसका फ्यूचर पर्सपेक्टिव जो तुम डाल रहे हो वो कितना फ्यूचर है बात के लिए, तो वो सब देखने के लिए दे वेर देयर। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि यूआई भी इंपॉर्टेंट है, आपकी पिचिंग भी इंपॉर्टेंट है, अगर एक बार आपका कोड थोड़ा कम भी कर रहा है, प्रोजेक्ट में फीचर्स कम भी है, बट आपकी यूआई और आपकी पिचिंग अच्छी है ना, तो यू विल गेट अ पोजीशन समवेयर, या दैट्स माय टिप्स एंड एडवाइसेस फॉर ऑल ऑफ यू। काफ़ी सही टिप था, काफ़ी सही। सो मनीष भाई, जैसे कि हैक फॉर बंगाल में कोई पार्टिसिपेंट आया, ठीक है ना, अब वो क्या एक्सपेक्ट करेगा कि आप एज अ ऑर्गेनाइजर उसके लिए क्या क्या चीज़ रिसोर्सेज बोल दीजिए या सपोर्ट बोल दीजिए वो मिल सकते हैं उसको वहाँ पे, लाइक नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, कुछ मेंटरशिप मिलेंगी, क्या क्या चीज़ वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं? Great. So basically, if you are talking about the hackathon day, like जो 36 आवर का पूरा पीरियड रहेगा, उसमें हमारे पास ओपनिंग सेरेमनी होगी, क्लोजिंग सेरेमनी होगी, एंड दिस होल हैकाथन विल बी देयर इन बिटवीन दैट, ठीक है, तो वहां पे वी विल हैव लाइव मेंटर्स जो कि 24 आवर्स अवेलेबल रहेंगे, ऑब्वियसली हम उनको नहीं बोलेंगे कि जाग के रहो आप, बट दे विल बी अवेलेबल इन लाइक वॉलंटरी बेसिस की 8 घंटे या 8 घंटे ऐसे, वो हम डिसाइड कर लेंगे अपने हिसाब से, बट मेंटर्स विल बी एक्सेसिबल टू द ऑडियंस 24 आवर्स। विल ट्राई अवर बेस्ट कि हम अच्छे मेंटर प्रोवाइड करें उनको और वो अवेलेबल हो आपके लिए 24 आवर्स। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, हमारे पास स्पॉन्सर जो होंगे वो अपने बूथ्स रखेंगे वहाँ पे, तो जो बूथ्स अवेलेबल होंगे उसमें भी आपको, अगर आप किसी ट्रैक या स्पॉन्सर ट्रैक पे काम कर रहे हो, तो यू विल गेट द एक्सेस टू दैट बूथ एंड यू कैन डायरेक्टली इंटरेक्ट विद द टीम ऑफ दैट पर्टिकुलर कंपनी, एंड ऑब्वियसली टेक्निकल असिस्टेंट और नेटवर्क असिस्टेंस रहेगा उनकी तरफ से, स्पॉन्सर्स की तरफ से और हमारे मेंटर्स की तरफ से। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी, जो कि सबसे बड़ी होगी और सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी कॉन्फ्रेंस या हैकाथन में जा रहे हो तो नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी इज द मस्ट विच यू शुड गिव इट अ ट्राई, राइट? तो नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज मतलब हम अगर 500+ हैकर्स ला रहे हैं, वहाँ पे मेंटर्स ला रहे हैं, वहाँ पे स्पॉन्सर्स लेके आ रहे हैं, वहाँ पे उनके बूथ्स हैं, तो यू नाउ यू हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू गेट एंड इंटरेक्ट विद देम। थोड़ा इंट्रोवर्ट से, अपने कंफर्ट जोन से हटकर बनने का कोशिश करना चाहिए, वहीं से ही आदमी का नेटवर्किंग शुरू होता है। तो मनीष भाई, हाउ डू यू इंश्योर दैट द हैक फॉर बंगाल हैकाथॉन इज इंक्लूसिव एंड वेलकमिंग टू अ डाइवर्स ग्रुप ऑफ पार्टिसिपेंट्स? So I had the same question कि हमने हैकाथन तक बना लिया, like अब diverse और उसको कैसे inclusive कैसे बनाएंगे? So basically to open for all, what we did, पहले तो हमने इसमें एक प्राइस ट्रैक रखा था, 2 प्राइस ट्रैक रखा था अपने लास्ट सीजन में। दिस सीजन हम क्या करने वाले हैं वो खुद हमें भी नहीं पता, वी आर येट टू डिसाइड एंड फाइनलाइज दिस प्राइस सेक्शन पार्ट, बट अगेन लास्ट सीजन में हमने ये किया था कि वी केप्ट ए बिगनर्स प्राइज, लाइक बेस्ट बिगनर प्राइज, लाइक सपोज इफ देयर इज अ टीम जिसमें 4 लोग हैं एंड चारों ऐसे लोग हैं जो कि फर्स्ट टाइम हैकाथन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो वैसे लोगों को हमने अलग सेपरेट करा उस टीम को, और उन टीम्स में से हमने जो देखा कि सबसे बेस्ट बनाया है किसी ने और वो बेस्ट बिगनर्स में आते हैं कि सारे लोग फर्स्ट टाइमर्स हैं, तो उनको हमने एक प्राइज दिया। तो ये क्या करता है, ये मोटिवेट करता है उन बिगनर्स को कि हाँ, अगर they won't win first, second, third, but again they participate and they can get the beginner's prize, right? And also another diverse prize was all girls team prize. So basically if there's an
ऑल गर्ल्स टीम जिसमें सारी की सारी गर्ल्स हो. तो बेसिकली हमारे इवन इफ यू सी इन आवर मीटअप्स और कॉन्फ्रेंसेस यू कैन सी लाइक फीमेल पार्टिसिपेशन इज वेरी लेस एज कम्पेयर टू मेल्स. तो दैट्स व्हाट वी वांटेड टू एनकरेज कि हाँ आप एज ए फीमेल और एज ए गर्ल वी पार्टिसिपेट करें. तो उसके लिए हमने ऑल गर्ल्स टीम प्राइज रखा था लास्ट सीजन कि आप आइए और आप पार्टिसिपेट कीजिए इफ यू आर ऑल गर्ल्स टीम. सो हम उनका डेटा अलग करेंगे उन टीम्स का एंड उसमें से जो बेस्ट होगा उनको हम लोग प्राइज देंगे. सो वी आर ट्राइंग टू मोटिवेट एंड एनकरेज मोर एंड मोर फीमेल पार्टिसिपेंट मोर एंड मोर बिगनर्स ताकि उनको जस्ट फोबिया ना हो कि लाइक पूरे मकसद पूरे सब चीजों का मकसद ही यही है कि क्योंकि एज ए बिगनर और एज ए इंट्रोवर्ट्स आप अगर यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाओगे अगर यहाँ पे करते हो यहाँ से एक्सपीरियंस लेके आप बड़े बड़े लेवल के हैकाथॉन्स पे जा पाओगे. सिंपल. अगर आप यहाँ पे नहीं कर रहे हो और आप यहाँ पे मिस आउट कर रहे हो तो इट्स लाइक इट क्वाइट मतलब ओवरवेलमिंग हो जाएगा आपके लिए वो बड़े बड़े हैकाथॉन्स में जाना. तो इसलिए आप वो मिस करोगे उससे अच्छा है कि आप यहाँ पे एक्सपीरियंस ले लें एंड देन वहां पे जाएं. तो दैट्स व्हाई वी आर लाइक ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट कि हम हर दिन कुछ ना कुछ नया इंप्लीमेंट कर सके अपने हैकाथॉन में एंड ट्राई टू मेक इट मोर इंक्लूसिव एंड मोर डाइवर्स. हम होप करते हैं कि काफी सही एक्सपीरियंस रहे सब पार्टिसिपेंट्स का. जैसा कि आप बता रहे हैं तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है. तो अगर आप लोग अब तक पार्टिसिपेट नहीं किए तो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है, जाकर पार्टिसिपेट करें. और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मनीष भाई, आप कैसे हैक फॉर बंगाल का सक्सेस को देखते हैं कि हाँ यार ये चीज हो गया तो बोल सकते कि चलो हैक फॉर बंगाल में इतना मेहनत किए तो अब सफल हो गया मेरा मेहनत. गुड. सो इट्स एक्चुअली वैलिड पॉइंट क्योंकि हमें एट द एंड ऑफ द डे जब हमें हम एक्चुअली हमारी टीम और हम कई कई बार रात रात जाग के काम कर रहे होते हैं कि स्पॉन्सर्स को मेल करना है, ये करना है, सबको मेल शेड्यूल करने हैं, आगे मार्केटिंग के कैसे स्ट्रेटजीज होंगी वो फुलफिल करना है. तो वो उसका जो क्योंकि हमारे में से ना हमारी टीम सैलरी ले रही ना हम ले रहे, तो इट्स फाइन. इट्स टोटली कम्युनिटी वर्क, वी आर डूइंग फॉर द कम्युनिटी एंड बाय द कम्युनिटी. सो या सो एट द एंड ऑफ द डे हमें भी वो चाहिए होता है कि हमारे पास भी कुछ रहे कि हाँ लास्ट में हमने जो किया वो हमारा वो रिवॉर्ड्स है. हम लोग इसको KPIs कह सकते हैं, की परफॉर्मेंस, इसको हम लोग KPI कह सकते हैं. सो बेसिकली एज ए स्पॉन्सर अगर हम सोचे तो हमारे पास नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स कितने आए हैं, नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स कितने आए. बट हम एज ए ऑर्गेनाइजर हम क्या देखते हैं, नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स तो देखते ही है, नंबर ऑफ क्वालिटी प्रोजेक्ट्स, बेसिकली कितने क्वालिटी प्रोजेक्ट हमें मिले. जैसे कि मैंने बोला कि लास्ट ईयर भी हमारे पास अच्छे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे बट उसमें से जो क्वालिटी प्रोजेक्ट थे वो अराउंड 150 थे. ठीक है. तो दैट्स हाउ वी आर मेजरिंग एंड ऑल्सो द लेवल ऑफ एंगेजमेंट कि हमने एंगेजमेंट कैसा रखा अपने पूरे मतलब मान लो अभी हॉल में होगा तो हॉल में कितना एंगेजमेंट था, लोग एक दूसरे से कैसे बात कर रहे थे, कितना नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी बना, कितने कनेक्शंस बने. और लाइक उसके बाद हम जो फीडबैक्स लेते हैं वहाँ पे अटेंडीज अपने फीडबैक्स डालते हैं, हाउ दे लाइक द इवेंट बेसिकली, हाउ मच दे एंजॉयड बेसिकली. सो ये सब हम उनसे सेटिस्फैक्शन उनके रिव्यूज और उनके फीडबैक्स जो होते हैं वो हमारे लिए सुकून होता है वो एक्चुअली कि हमने जो इतनी मेहनत की वो यहाँ पे है वो दिख रही है हमें. और उसके बाद लोग जब सोशल्स में अपने फीड्स पे डालते हैं कि थैंक्स फॉर हैविंग अस, थैंक्स फॉर दिस, थैंक्स फॉर दैट, तो दैट दोस थिंग्स आर रियली लाइक ओवरवेलमिंग फॉर अस कि हाँ हमने जो किया वो सही था. काफी सही, काफी सही. तो आखिरी एक मैसेज के साथ मनीष भाई, उन लोगों के लिए जो पूरा पॉडकास्ट देखने के बाद भी एक अंदर से डर नहीं हटा पा रहे कि हैकाथॉन बहुत ज्यादा ओवरवेलमिंग है, करे कि नहीं करे, उन लोगों के लिए आपकी तरफ से ये आखिरी मैसेज क्या होगा? तो देखो दोस्तों, अगर आपको लगता है ऐसा कि आप अभी भी डर लग रहा है कि नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे और भी ये ऑफलाइन हैकाथॉन है डायरेक्ट, तो डू वन थिंग, जस्ट गो टू MLS, जस्ट गो टू डेफोलियो, जस्ट गो टू डेफ पोस्ट, इसमें से किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप जाइए, आप ऑनलाइन हैकाथॉन में स्टार्ट कीजिए पार्टिसिपेट करना. बट उससे पहले जस्ट बिल्ड अ टीम, अकेले पार्टिसिपेट मत कीजिए. अगेन मैं बोल रहा हूँ क्योंकि टू मेक अ रियल हैकाथॉन एक्सपीरियंस यू हैव टू बी इन टीम. इंडिविजुअली पार्टिसिपेट करने का कोई मतलब नहीं है अगर, तो फिर वो हैकाथॉन नहीं होता. इसलिए मैंने ये बैरियर हटा दिया है इस बार कि यू कांट बी सोलो. ठीक है, यू हैव टू बी मिनिमम 2 मेंबर्स और मैक्सिमम 4 मेंबर्स. करेक्ट. तो अगर आपके पास टीम नहीं हो रहा है, और अच्छा हाँ यहाँ पे एक टिप और है कि अपने दोस्तों के साथ कभी टीम मत बनाइए. क्योंकि होता है ना कि फ्रेंड्स के साथ बना लिए, चलो तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, तुम आ जाओ. हाँ बना सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा, बट अगेन वहां पे देखना पड़ेगा आपको क्योंकि फ्रेंड्स के साथ आप पूरे टाइम रहते हो तो उसमें आपका कुछ आ रहा जा रहा नहीं कि अगर आप 36 आवर्स या 48 आवर्स के लिए किसी और के साथ भी रह लेते.
रह लेते हो तो कुछ नहीं जाएगा आपका. तो अगेन व्हाट यू नीड टू डू, यू नीड टू फॉर्म अ डाइवर्स टीम. जैसे मैंने बोला कि दो लोगों को कोड आना चाहिए. अगर सपोज एक आइडिया के बारे में आप सोच रहे हो, उसमें एक फ्रंट एंड है, एक बैक एंड है, एक डेटाबेस सिस्टम है और एक यूआई यूएक्स पार्ट है, ये सब अगर है वहां पे, तो आपको ऐसा ही टीम बनाना पड़ेगा. अगर आप देख रहे हो कि चारों आपने बैक एंड डेवलपर ले लिया, तो फिर हो गया भैया, आपका फ्रंट एंड बन गया, आपका प्रेजेंटेशन बन गया, आपका पिच हो गया, तो ये सब नहीं होना चाहिए. तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, यू नीड टू हैव अ डाइवर्स टीम. तो ये टीम बनाने पे बहुत फोकस करिए. आप अलग अलग कॉलेज से टीम बनाइए. आप हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर पे आइए, हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर का लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन पे प्रकृतुल भाई, तो वहां से आपको मिल जाएगा. डिस्कॉर्ड में जाइए, वहां पे अराउंड 1000 मेंबर्स है हमारे सर्वर पे, तो आप उनसे बात कीजिए, आप उनके साथ टीम बनाइए. एंड आस्क देम, कैसे उनसे पूछा जाता है कि लाइक आई हैव दिस स्किल एंड आई वांट टू पार्टिसिपेट इन दिस पर्टिकुलर हैकाथन, वुड यू माइंड टू बी इन माय टीम और आई वांट टू बी इन योर टीम. तो ऐसे प्रपोज कीजिए अपने आप को, उसके बाद देखिए आपका टीम कैसे बनता है. और डाइवर देखिए, जैसे कि अभी मैंने ईथ इंडिया में जब गया था, तो हमारी टीम कैसी थी, लाइक वी हैव अ टीम, वन पर्सन फ्रॉम पुणे, टू आर फ्रॉम हैदराबाद एंड वी आर फोर एंड आई एम फ्रॉम कोलकाता. तो आप समझ रहे हो कितना डाइवर्स टीम बनता है. तो ऐसे टीम बनाइए, तो उससे क्या होगा, आपका नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी भी मिलेगा कि आप उससे अच्छे कनेक्शन बना पाओगे अपने टीम मेंबर्स के साथ, और इससे आप अच्छा काम भी कर पाओगे बेसिकली. कि ताकि लाइक आपको होता है ना कि लाइक आप अपने सेगमेंट में अच्छे हो, वो अपने सेगमेंट में अच्छा है. अगर आप सब तीनों एक ही सेगमेंट में अच्छे हो गए, देखा तीनों एक ही काम कर रहे हैं, तो किसी से भी नहीं हो रहा या फिर बहुत स्लो हो रहा है काम, तो फिर 36 आवर और 48 आवर्स में आपको प्रोजेक्ट खत्म होने से रहा. तो डरिए मत, आराम से टीम बनाइए, ऑनलाइन हैकाथन से स्टार्ट कीजिए पार्टिसिपेट करना. अगर आपको डर लग रहा है ऑफलाइन हैकाथन में आने में, देन कम टू ऑफलाइन हैकाथन. और इवन स्टे ट्यून्ड इन आवर सोशल मीडिया हैंडल्स, हमारे यहाँ पे भी ऑनलाइन हैकाथन होने वाले हैं, कुछ हमको कोलैबोरेशन करने वाले हैं, तो अनाउंस वेरी सून. सो या, थैंक यू. बहुत सही मैसेज, उम्मीद करते हैं कि हमारे ऑडियंस तक ये मैसेज सही से पहुंचा होगा और अब उनका डर भी खत्म हो गया होगा. तो बस आज के लिए इतना ही था. थैंक यू मनीष भाई, थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना कीमती वक्त निकालने के लिए. बहुत बिजी है अभी मनीष भाई हैक फॉर बंगाल के लिए, बट फिर भी अपना वक्त निकाल के आए. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू हैक फॉर बंगाल फॉर डूइंग दिस ग्रेट इनिशिएटिव फॉर वेस्ट बंगाल पीपल. थैंक यू सो मच.